अगर आप खांसी बलगम से परेशान हैं, छाती में भारीपन लग रहा है, तो ये है चेरिकॉप एलएस सिरप आपके लिए। ये सिरप छाती के भारीपन को कम करता है और सांस को आसान बनाता है। चेरिकॉप एलएस सिरप का यूज़ कब किया जाता है? गाढ़ा बलगम में छाती में भारीपन पर, ब्रोंकाइटिस, चेस्ट इन्फेक्शन में इसका यूज़ किया जाता है। इस चेरिकॉप एलएस सिरप को एडल्ट में 10 ml करके दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद दिया जाता है। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहिए हमारे साथ। थैंक यू।